और अब वाड्रफ नगर से आपको सिविल अस्पताल की लापरवाही की तस्वीरें दिखाएंगे। यहां पर लाखों रुपए की वेंटिलेटर मशीन कबाड़ में पड़ी हुई है। गंभीर मरीजों को यहां पर मेडिकल कॉलेज रेफर कर दिया जाता है। रखरखाव के अभाव में लोगों को यहां पर सुविधाएं नहीं मिल पा रही हैं। कोविड के समय ये मशीनें उपलब्ध कराई गई थी, जो कि अब खराब हो चुकी हैं। लाखों रुपए की ये वेंटिलेटर मशीनें कबाड़ में तब्दील हो गई हैं। गंभीर मरीज यहां पर आते हैं तो उन्हें मेडिकल कॉलेज रेफर कर दिया जाता है और सुविधाओं के अभाव में यहां पर लोगों को बेहतर इलाज नहीं मिल पा रहा। यही वजह है कि मरीज यहां पर परेशान होते हुए नजर आते हैं। तस्वीरें आप देखिए कि किस तरीके से मशीनें यहां पर खराब हो चुकी हैं। लाखों रुपए की वेंटिलेटर मशीनें हैं जो कि अब कबाड़ में तब्दील हो चुकी हैं। गंभीर मरीजों को यहां पर इलाज मुहैया नहीं कराया जाता, चूंकि यहां पर वेंटिलेटर मशीन ही कबाड़ में तब्दील हो चुकी है। उन्हें मेडिकल रेफर करना पड़ता है। ऐसे हालात सिविल अस्पताल के हो चुके हैं। रखरखाव के अभाव में सिविल अस्पताल की ये हालत हो चुकी है। मत कीजिए, जीने दीजिए।